بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. جیسے کہ آپ واقف ہیں، آج ہمارے اعلامیہ نمبر 451 کا چوتھا آئٹم، اس چوتھے آئٹم کی نشست بعنوان حضرت ابراہیم علیہ السلام کا خدا کون ہے، جناب اقبال احمد انجینئر صاحب کے خطاب سے منعقد ہو رہی ہے. یہ شریعت انفارمیشن سروس کی 463 کی نشست جامع مسجد عالیہ گن فاؤنڈری حیدرآباد کے کانفرنس ہال میں بعد نماز عصر آج بتاریخ 29 اکتوبر 2012 عیسوی، مطابق 12 ذی الحجہ 1433 ہجری بروز پیر منعقد ہو رہی ہے. جیسے کہ آپ واقف ہیں، ابھی ہم عید منا چکے ہیں، اس عظیم واقعے کی یاد میں جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کے لیے وہ تیار ہو گئے تھے، تو اس لحاظ سے اس پس منظر میں آج کے مخرج صاحب نے ہمیں یہ عنوان دیا ہے. اور مخرج صاحب کا تعارف کرانا میں اس لیے ضروری نہیں سمجھتا کہ اب تک انہوں نے ہمیں کئی درجن لیکچرز دیے ہیں، یہی نہیں بلکہ وہ حیدرآباد کی ایک جانی مانی شخصیت ہیں، اور ان کے خطابات سے کئی محفلیں گرمائی جاتی ہیں اور پریس میں بھی اس کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے، جس سے کئی لوگوں کو استفادے کا موقع ملتا ہے. اب یہ تو کہنا ضروری نہیں ہے کہ ہمیں چند ہمدردان نے، چند قدردانوں نے ویب سائٹ کی سہولت بھی فراہم کی ہے، جس کی وجہ سے یہ پروگرامز ساری دنیا میں ہر جگہ دیکھے جاتے ہیں. اگر آپ بھی چاہیں تو اس کے اوپر آپ کو جو پروٹین دیا گیا ہے اس کے اوپر ویب سائٹ کا نمبر ہے، لکھ بھیجیں اپنے عزیز اقارب کو جو بیرون شہر رہتے ہوں یا بیرون ریاست رہتے ہوں یا بیرون ہند رہتے ہوں، بین الاقوامی سہولت ہے، اس کو لکھیے اور اس پہ دیکھنے کے لیے کہیے، وہ بھی استفادہ کریں گے، جس کا ثواب آپ کو ملے گا. میں صرف ایک اور اعلان کے بعد ہمارے آج کے مقرر کو، مخرج صاحب کو دعوت خطاب دوں گا، اور وہ اعلان یہ ہے کہ ایک عرصے بعد ہمارے بڑے ہی جانے مانے اسکالر ڈاکٹر محمد ضیاء الدین احمد شکیب صاحب ہمیں محفل اقبال شناسی کی 686ویں نشست کو مخاطب کر رہے ہیں، اور ان کا خطاب بعنوان اقبال کی آوارۂ افلاک فکر سے ہوگا. تو آپ کو اس لیے بھی خاص طور پہ میں سننے کی دعوت دیتا ہوں کہ وہ فارسی کے کلام سے بھی بہت زیادہ واقف ہیں، اور بدقسمتی یہ ہے کہ ہمیں کئی اقبال کے قدردان ہیں لیکن اردو شاعری سے استفادہ کرتے ہوئے، اور ہم اس سے بے بہرا ہیں کہ ان کا کلام کتنا فکر انگیز، کتنے گہرائیوں کا لیے ہوئے اور کتنے بین الاقوامی
मसाइल से डील करता है और कुरान हदीस और तारीख इस्लाम से डील करता है, तो आप उसमें ज़रूर शिरकत फरमाइए। कल नहीं परसों इसी जगह पर और इसी वक्त पर होगा, चहारशंबे के दिन 31 अक्टूबर को। मैं आज की इस महफिल का आगाज़ क़ारी मोहम्मद अरशद साहब के खिताब से हुआ, के खिरात से हुआ, खिरात कलाम पाक से, और खादिम महफिल गुलाम यज़दानी आपसे मुखातिब है। मैं हमारे आज के मुखर्रिर जनाब इकबाल अहमद इंजीनियर साहब को दावत खिताब देता हूँ, शहनशीन पर तशरीफ लाएँ और हमें अपने ख्यालात से इस्तेखादे करूँ। करीम रब्बी शरली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। महतरम गुलाम यज़दानी साहब और सामईन कराम, मस्जिद आलिया के कॉन्फ्रेंस हॉल में ईद के फौरी बाद ये मौका आया है कि आपसे गुफ्तगू करें। मैंने ये अनुमान ये समझ कर दिया है, हम सबको मालूम है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम का खुदा कौन है, फिर उसके बाद ये अनुमान का देना क्या मकसद रखता है, जहन में सवाल उठ सकता है। तो ये ईदें जो आती हैं हमारी, जो वाकयात के ताल्लुक से बार बार याद दिलाती हैं, इसके पीछे मकासद क्या होते हैं। अक्सर बीशतर जैसे जैसे ज़माना गुजरता जाता है, उमूमन लोग जो है या तो इस्लाम से वाकिफ होते हैं या इस्लाम से दूर जाते हैं। ईमान का भी मामला ये है, कभी नशे व फराज से गुजरता है, ईमान यकसा नहीं होता। ये लम्हे में कि ईमान है तो बाद में क्या ईमान होगा इसका पता नहीं चलता। हमने भी अक्सर बिश्तर ईद कुर्बान में लोगों से मुलाकातें की, बात की। पहली ज़िलहज के बाद अक्सर बिश्तर हमारी ज़्यादातर तवज्जो तो यही रही कि ईद कुर्बान की अहमियत के एतबार से क्या तैयारी की जाए। कुछ इज्तिमात भी हुए, जुमे के खुतबात भी हुए, उनमें ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो तो यही रही कि भाई कुर्बानी का बकरा कैसे हो, कुर्बानी कैसी दी जाए। कभी ये मामला भी आया कि बड़े जानवर को रोका जा रहा है, इसके लिए मसाइल भी पैदा हुए। तो ज़्यादातर हमारी तवज्जो जानवर की तरफ ही रही, कुर्बानी की तरफ ही रही। बहुत कम ऐसा रहा कि कुर्बानी की अहमियत क्या है, कुर्बानी किस लिए दी जाती है, इसके ताल्लुक से गुफ्तगु हो, वैसा माहौल बनने नहीं पाया। ये ईद रमज़ान की तरह ईद नहीं है कि 30 दिन के रोज़े रहकर कुरान को बार बार पढ़ा जा रहा है, एक ईमान पैदा हो रहा है, एक ऐसी कैफियत की ईद में नहीं होती। इसलिए जानना ज़रूरी था कि आखिर मतलब क्या है, कि कुरान ने तो ये कहा है ना तो जानवर का खून अल्लाह को पहुंचता है ना तो गोश्त अल्लाह को पहुंचता है, तो फिर जानवर की कुर्बानी काहे के लिए। जो हम जिस जानवर को कुर्बान कर रहे हैं, ना तो उसका गोश्त पहुंच रहा है ना तो खून पहुंच रहा है, तो वो जानवर की कुर्बानी काहे के लिए। फिर उसी में आगे चलकर कहा कि तुम्हारा तखवा अल्लाह को पहुंचता है, तुम अल्लाह से किस तरह डरते हो, क्या डरते हो। कुर्बानी जिस मकसद से दी जा रही है उस मकसद का तुम्हें इल्म हो, ऐसा नहीं कि कुर्बानी दे दो और मकसद से बेपरवाह हो जाओ तो कुर्बानी क्या कबूल होगी। इससे पहले के भी जितने मजाहिब आए उनमें भी कुर्बानी थी, उनको तो बार बार तायीद की गई अल्लाह को कुर्बानी पसंद नहीं है। अल्लाह को क्या पसंद है, वो तालीमात जो तुम तक पहुंचाएगी उस पर अमल करो, वो ज्यादा जरूरी है। तो इसी तरह ईद कुर्बान में भी ये जानना जरूरी था कि तखवा क्या है, तखवे की क्या बात है। इस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ात मुबारक जो सबके जिद्द अमजद हैं, उनके बाद आपके बाद सारी इंसानियत के जिद्द अमजद हैं, सारे मजाहब आपके बाद आप ही से ताल्लुक़ रखते हैं,
चाहे उनमें बिगाड़ हो या कोई तब्दीली आए, मगर हैं तो आप ही के साथ। हिंदुस्तान की बड़ी हिंदू तंजीम ब्रह्मा कुमारी, वो भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मानती है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या किया था? तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत में यह है कि खुदा को तलाश करो, खुदा कैसा है, क्या है, खुद को तलाश करो। तो उसके लिए आपने एक उसूल बनाया था। वो उसूल ये था कि जिस माशरे में आप पैदा हुए थे उसमें ये देखा जा रहा था कि इबादत किसकी हो रही है और क्यों हो रही है। अंबिया जब पैदा होते हैं तो लाजमी बात है कि उनकी पैदाइश एक मकसद से होती है। रूहानी इल्म के चार दर्जात हैं, एक तो इकाब, दूसरा कश्फ, तीसरा इल्हाम और चौथा वही। वही आने के बाद नबुवत होती है। वही आने से पहले तीन उलूम तो उनके पास होते हैं, वही भी यही आने के बाद नबुवत का दर्जा आता है, मगर तीन उलूम उनके पास मुकम्मल होते हैं। मगर सारे इंसानों के पास इतना सारे उलूम यकसां तौर पर हो यह मुमकिन नहीं। कि नबी के लिए तीन चीजों की जरूरत होती है, एक तो ये कि अल्लाह उसका इंतखाब करे। आदमी अपनी कोशिशों से, अपने इल्म से नबी नहीं बन सकता, पैगंबर नहीं बन सकता। आदमी चाहे कितना ही इल्म हासिल कर ले, वो पैगंबर नहीं बन सकता, फलसफी बन सकता है, कियास कर सकता है, गुमान कर सकता है, कोई अपने तजुर्बे से कोई अच्छी चीज पेश कर सकता है, मगर नबी नहीं बन सकता। उसका इंतखाब अल्लाह की तरफ से हो। और दूसरी एक चीज है कि उसकी तरबियत भी, उसका उस्ताद भी अल्लाह ही हो, कोई दूसरा आदमी नहीं हो सकता नबी का उस्ताद। कोई ऐसा आदमी जिस किसी का उस्ताद हो, फलसफी है तो उसका कोई उस्ताद होगा, दुनिया का कोई इल्म हासिल करेगा उसका कोई ना कोई उस्ताद होगा, मगर नबी का कोई उस्ताद नहीं होता, नबी का उस्ताद अल्लाह ही होता है। और तीसरी चीज यह है कि उसके इल्म गैब यानी वही के जरिए जो जरूरी मालूमात है वो पहुंचाई जाती है। ये तीन चीजें जब मिलती हैं तो नबी बनते हैं। और इसके लिए जब से पैदा होते हैं उनकी हिफाजत तो तीन उलूम ख्वाब कश्फ और इल्हाम के साथ होती है। उनसे कोई ऐसी हरकत सरजद नहीं जिसको बुनियाद बनाकर उनके ताल्लुक से कोई गलत राय कायम की जाए। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का भी जो मामला आया, जब हिदायत इलाही, जब आपने माशरे को देखा कि इस माशरे में तो ऐसे खुदाओं की पूजा हो रही है, ऐसे खुदाओं की इबादत हो रही है, तो आखिर है क्या चीज, ये क्यों इबादत हो रही है? माशरे में जो इबादत हो रही है उस पर गौर व फिक्र करें। यानी खुदा की तलाश इंसानी जिंदगी का सबसे अव्वलीन मकसद है, इसी की बुनियाद पर जिंदगी बनती है। अगर खुदा को गलत तस्लीम करो तो जिंदगी बेकार, चाहे आप कितना ही अमल कर लें, दुनिया में कितने ही एहसान कर लें, कितने ही जो है कुर्बानियां दे दें, आप दुनिया में सखी कहलाएं, मगर खुदा की पहचान नहीं है तो ये सारे उलूम बेकार, ये सारी सारे चीजें बेकार, आपके सारे नेक काम बेकार। नेकी ये है कि पहले ईमान बिल्ला हो, और बिल्ला कैसा, अल्लाह क्या है ये मालूम हो। इसीलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हमको जो सबक दिया है वो, जब तुम बाशऊर हो जाओ, ये सोचने के काबिल हो जाओ, जो माशरे में इबादतें हो रही हैं इबादतों को सोचने के जब काबिल हो जाओ तो सोचो, उसके ताल्लुक से फिक्र करो। ये पैगाम सारे इंसानों के लिए, उन मुसलमानों के लिए भी है जो मुसलमान पैदा हुए हैं। ये कहना कि सिर्फ गैर मुस्लिम के लिए नहीं, उन मुसलमानों के लिए भी हैं जो मुसलमान पैदा हुए, उनके माशरे में कोई बुराई तो नहीं है, कोई बिगाड़ तो नहीं है, तौहीद के मामले में कोई ऐसी बिगाड़ तो नहीं पैदा होगा। हम ये सोचना हर मुसलमान का फर्ज है। इसीलिए आपने सबसे पहले जिन बातों की फिक्र की वो इबादतें जिन खुदाओं की हो रही थी। उस जमाने में इबादतें हो रही थी सितारों की, चांद की और सूरज की, इफलाक में जो चीजें उनकी इबादत हो रही थी। आपने अक्सर से इसको सोचना शुरू किया, ज्यादा खुदा किसके हैं, सितारों के हैं। अब अक्सर से तौहीद की तरफ आने का आपने अमल जारी किया, ये इतने सितारों की क्यों पूजा होती है? लाजिम बात है कि इंसान जिसकी पूजा करता है उससे अगर कोई फायदा हो तो पूजा करता है।
उसके जहन में ये बात हो कि जिसकी मैं पूजा कर रहा हूं वो मुझे कुछ फायदा पहुंचा रहा है, वरना क्यों पूजा करेगा, और वो भी ऐसा काम जो दूसरे नहीं करते सिर्फ वही कर सकता है। उस जमाने में जो चीजें थी, एक तो सितारे रास्ता बताने वाले थे, इल्म नुजूम में सितारों से काम लिया जाता, यानी मुस्तकबिल की पेशेंगोई सितारों से होती थी, और मुस्तकबिल के ताल्लुक से जो इल्म था सितारों से होता था, इसलिए लोग उनको पूजा करते थे, उनकी इबादत करते थे कि हमारा मुस्तकबिल महफूज रहे, हमें राह मिले, हिदायत मिले, रास्ता मिले। इस पर जब आपने गौर किया शुरू में, आपने पढ़ा फलम्मा जन्ना अलैहिल्लैल रा कौकबन, आपने सितारों को देखा, जब रात तारी हुई, यानी सोच और फिक्र ऐसा नहीं कि उससे पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नहीं देखा था रात में तारे। ये उसलूब कुरान ऐसा है कि जब आप अल्लाह को पहचानने की जरूरत महसूस हो तो अपने दरमियान का, अपने माशरे में जो इबादतें हो रही उस पर गौर व फिक्र करो, गौर फिक्र से नतीजा अक्स करो। जब फलम अफला, जब वो डूब गए तो लाबुलाफलिन, डूबने वालों को मैं पसंद नहीं करता, उसमें क्या चीज पहनाती। अगर रहनुमाई के लिए तारों की रहनुमाई है, इल्म नुजूम के लिए तारों की रहनुमाई है, अगर ये मान लिया जाए तो ये सिर्फ तार रात ही तक क्यों महदूद हैं? इंसान तो 24 घंटे रहता है, दिन में भी तारे क्यों दिखाई नहीं देते? दिन में रहनुमाई कौन करेगा? दिन में इल्म नुजूम से क्या काम लिया जाएगा? ये जो जितने भी घंटे तारे गुरूब होते हैं, फिर उसमें रहनुमाई किसकी हो, किससे ली जाएगी? ये रहनुमाई के काबिल नहीं है, ये खुदा नहीं हो सकता। खुदा तो वो है जो हर लम्हे हर जगह इंसान की रहनुमाई करे, किसी जगह भी खुदा की गैर मौजूदगी का एहसास हो तो खुदा कैसा हुआ? ये बात आपने महसूस की, महसूस करने के बाद अल्लाह की तरफ से, जब अल्लाह की तरफ कदम बढ़ाया जाता है तो अल्लाह की रहनुमाई मिलती है। आपने कहा कि ये सितारे मेरे नहीं हो सकते, मेरे खुदा नहीं हो सकते। इसी तरह आपने जब चांद को देखा तो चांद से भी लोगों को फायदा हो रहा था। चांद से एक तो रास्ते में रोशनी, एक रात में रोशनी, और दूसरे एक ठंडक, एक सुकून का महसूस होना, और चांद से मद्दो जजर का आना, पानी का बढ़ना, पानी का कम होना, ये साइंटिफिक इंफॉर्मेशन तो उनके पास थी, हमारे लिए नहीं, हमारे लिए भी नहीं, नहीं उनके लिए भी नहीं, नहीं थी। ये सारी चीजें जब उन्होंने देखी तो ये तो फायदा होता है, चांद होगा क्यों, इसलिए चांद की इबादत होती है। वो भी गुरूब हुआ, वो भी रात में गुरूब हुआ, उससे अच्छा सूरज रहा, उसमें तो दिन में बड़े काम होते हैं। चांद की रोशनी और सूरज की रोशनी में बड़ा फर्क है, सूरज की रोशनी में हयात है, जिंदगी है, आदमी को काम करने के लिए सलाहियतें मिलती हैं, आदमी की जिंदगी बका उसमें मौजूद है। अगर सूरज ना हो तो बारिश ना हो, सूरज ना हो तो पैदावार ना हो, सूरज ना हो तो जिंदगी का एक कदम आप ना चला सके। तो उन्होंने कहा कि चांद भी नहीं हो सकता। अगर यहां आपने कहा कि अल्लाह ने मुझे हिदायत ना की होती, मेरे रब ने मुझे हिदायत नहीं की होती तो मैं तो जाहिलों में से होता। इससे क्या पता चलता है? इससे पता चलता है कि अल्लाह ताला ने आपके दिल में इल्हामी तौर पर कैफियत डाल दी कि ये तेरा खुदा नहीं है। तो खुदा की जो तलाश कर रहा है, जो अतराफ तेरा माहौल है, जिस खुदा की तो पूजा हो रही है, वो खुदा दरअसल तेरा खुदा नहीं है। तेरा खुदा हो ही नहीं सकता, ये डूबने वाला क्या खुदा है, नहीं हो सकता तेरा खुदा। अब तीसरा जो बड़ा खुदा रखा था सूरज, उसको जब आपने चमकते दिन में देखा, सूरज की रोशनी, तमाजा, जिंदगी, हयात, सूरज को हटा दे तो क्या है दुनिया में, बाकी कुछ नहीं है बाकी दुनिया। जब आपने ये देखा तो कहा कि इसकी तो अब ये खुदा हो सकता है, सबसे बड़ा है, सब इसके कंट्रोल में है। जब ये निकल आता तो चांद भी गायब हो जाता, उसकी रोशनी में चांद भी छुप जाता, ये निकल आता तो सितारे भी छुप जाते। चांद की रोशनी में चंद सितारे छुपते हैं, सूरज की रोशनी में तो सारे सितारे छुप जाते, चांद भी छुप जाता है, ये तो कंट्रोल करता है, हावी हो जाता है सब पर, ये तो खुदा हो सकता है। जब ये रोशनी को, सूरज की रोशनी को आपने अंदाजा किया कि शायद लोग इसलिए पूछते हैं इसको कि इससे जिंदगी मिलती है,
جب آپ نے یہ دیکھا رات کی سیاہی اس پر غالب آ جاتی، جس سیاہی کو دور کرنے کے لیے کچھ دیر کے لیے نکلا تھا یہ، مگر کچھ دیر کے بعد وہ پھر سیاہی کھا لیتی ہے اس کو. جس سیاہی کو دور کرنے کے لیے نکلا تھا اس سیاہی کو پھر سیاہی کھا لیتی ہے، اس روشنی کو سیاہی کھا لیتی ہے. تو آپ نے کہا یہ بھی خدا نہیں ہو سکتا، غروب ہونے والا کہے گا خدا ہو. یہ تین جو بنیادی باتیں تھیں جب آپ نے غور کیا تو آپ اس نتیجے پہ پہنچے کہ سارے کے سارے آ رہے ہیں جا رہے ہیں، تو مطلب یہ کہ ان کو چلانے والا کوئی ہے. ایسا نہیں ہے کہ جو سلسلہ ہے ایک آ رہا ہے ایک آ رہا ہے جا رہا ہے پھر دوسرا آ رہا ہے دوسرا جا رہا ہے تیسرا آ رہا ہے دوسرا جا رہا ہے، زندگی ایسی چل رہی ہے. تو ایسا ہے کہ زندگی کی جو ڈسپلن ہے، یہ ڈسپلن کو چلانے والا کوئی ہے ضرور، اس کا پیدا کرنے والا ضرور ہے، اور یہ ایک ہی ہو سکتا ہے دوسرا نہیں ہو سکتا، ورنہ تینوں آپس میں ٹکرا جاتے تھے. یہیں آپ نے کہا کہ یہ ساری چیزوں کی عبادت کرنا، انی بری ہوں مما تشرکون، میں جو ہے تمہاری تو تم شرک کر رہے ہو اس سے میں بری ہوں، میں آزاد ہوں، میں یہ کر رہا ہوں، یہ کام نہیں کر رہا، یہ عبادت نہیں کر سکتا. یہاں اس مرحلے پر آ کر ہر انسان کی زندگی میں یہ مرحلہ آتا ہے، ایسا نہیں کہ نہیں آتا. چاہے کسی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، انسان آدم کی اولاد ہے، سارے انسان پیدا ہونے سے پہلے قسم کھا کے آئے اللہ کے پاس، الستو بربکم قالوا بلا شہیدنا، اللہ نے وعدہ لیا ہے کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ جب اروا کو پیدا کیا تو اللہ نے وعدہ لیا الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سارے پیدا ہونے والے قیامت تک ساروں نے گواہی دی، بلا بالکل آپ ہمارے رب ہیں، شاہدنا، ہم اس کی گواہی دیتے. یہ وہ ضمیر کی آواز جو ہر انسان کے دل میں موجود ہے خالق کی تلاش میں. یہ اور بات ہے کہ شیطان اس کو بھٹکا دیتا ہے، اسے ہٹ جاتا ہے، مگر یہ آواز ضرور پکارتی ہے. ورنہ کیا بات ہے کہ اتنے مذاہب دنیا میں، کیوں رب کی تلاش میں، کیوں خالق کی تلاش میں انسان؟ اگر انسان واقعی اپنے آپ کو مکمل سمجھتا ہے تو یہ اپنے آپ کو مخلوق کیوں سمجھتا ہے؟ خالق خالق کے ہونے کا کیوں تصور اس کے پاس ہے؟ اس سے پتا یہ چلتا ہے کہ ہر انسان چاہے وہ کسی مذہب سے تعلق نہ رکھتا ہو، اللہ کی وحدانیت کا ایک چبھن ضرور اس کے دل میں ہوتی ہے. اس وقت اگر وہ راضی برضا ہو جائے تو بات سمجھ میں آتی ہے. ڈسپلین کیا؟ اسی لیے جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا انی وجھت وجھی للذی فطر السماوات والارض، میں نے اپنا منہ اس کی طرف کر لیا جس نے زمین آسمان کو پیدا کیا، والارض حنیفا وما انا من المشرکین، ایک سوئی کے ساتھ، وما انا من المشرکین، میں شرک کرنے والے میں سے نہیں، سوائے تیرے میں کسی کی عبادت نہیں کروں گا. یہ ہے وہ حق کی تلاش، یہ ہے وہ بنیاد قربانی کی. جب آپ ایمان لا لیے اس کے بعد شروع ہو گئے آپ کی آزمائش، آزمائشیں شروع ہو گئیں، اور آزمائشوں کے تعلق سے تو آپ بالکل جانتے ہیں کہ کن کن آزمائشوں سے گزرنا پڑا. 25 سال کی عمر جب عرصے نکلے، 25 سال کی عمر میں آپ نے دعا کی تو 90 سال کی عمر میں حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے. 90 سال کی عمر جب پیدا ہوئے تو اندازہ کیجئے کہ بڑھاپے میں کسی با عبادت کے بعد کسی بچے کا تولد ہونا اور اس سے کتنی محبت ہوتی ہے، اس کا اندازہ تو وہی کر سکتے جس مرحلے سے گزرے ہوں. پھر حکم ہونا کہ اس بچے کو غیر زی ذرا میں لے جا کر چھوڑ دو، ایک ریتیلے مقام پر لے جا کر چھوڑ دو جہاں کوئی انسان نظر نہیں آ رہا، صرف بی بی حاضر ہے، بچہ اکیلا شیر خار بچہ ہے، چھوڑ دو اس کو. کوئی اس آزمائش کا تصور بھی کر سکتا ہے؟ کوئی نہیں کر سکتا. اس کے کیا معنی ہوئے؟ جب ایمان لا لیا گیا تو اسلام پہ چلنے کے احکام الہی کی پابندی میں ہر رشتے کو ختم کر دو، کوئی رشتہ معنی نہیں ہو سکتا. اولاد سب سے بڑی آزمائش ہے، وہ بھی ایسی اولاد جو بڑھاپے کی اولاد ہے، جو بانگنے کے بعد اتنے سال کے بعد پیدا ہوئی، بچہ ابھی پوری طرح دیکھے نہیں، آپ نے کہا کہ چھوڑ دو، چھوڑ دیا گیا. احکام کی تعمیل ایسی ہو، اللہ کے حکم کی تعمیل ایسی ہو،
यह है वो कुर्बानी। रमजान के बाद ईद कुर्बान जब आती है, रमजान में ईमान को ताजा करती है, ईद कुर्बान इस्लाम पे चलने के लिए रहनुमाई करती है। जब दिल बदल गया आपका, ईमान आ गया, ईद कुर्बान आपको इस्लाम में जिंदगी कैसी गुजारी जाए उसके लिए आपको हिदायत और रहनुमाई का बायस होती है ईद कुर्बान। अहकाम इलाही की पाबंदी में मैं क्या क्या कुर्बान करने को तैयार है। जिस खुदा को आपने रमजान में पहचाना, उस पहचानने के बाद अमल जब तक ना करो तो क्या हुआ? आमिनू के साथ आमिल सालेहात नहीं है तो कोई आमिनू का मतलब ही नहीं हुआ। ये वो बात है जो एक तो बच्चे को छोड़ना, फिर उसके बाद बच्चा जब बड़ा हो जाए, ख्वाब का देखा जाना, 3 रोज तक ख्वाब का देखा जाना। मैंने इससे पहले कहा था आपसे कि नबियों के ख्वाब भी सच्चे, नबियों का कश्फ भी सच्चा, नबियों का इल्हाम भी सच्चा। वही तो सच्ची है। नबी का कोई अमल अल्लाह के हुक्म के बगैर होता ही नहीं। शरीयत के ताल्लुक से जो अमल हो रहा है वो शरीयत का जो अमल है, हर अमल अल्लाह के हुक्म से है, चाहे वो किताब में लिखा हो या नहीं। जब तक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी नहीं आएगी, कुरान तो आ जाएगी, अमल नहीं मिलेगा आपको। इसी तरह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ईमान तो आ गया, अमल का क्या तरीकाकार है? अमल के तरीकाकार में जो बताया गया वही कि 9 साल का बच्चा है, कहा जा रहा है कि ख्वाब में वही नहीं आई, कश भी आपने नहीं देखा कि सामने जरा ख्वाब पड़ा, आपने समझ गया कि अल्लाह का हुक्म है और कुर्बान चलने, कुर्बानी करने के लिए निकले। क्योंकि उस वक्त दुआ जो मांगी गई थी, रब्बी हबली मिनस सालहीन, मुझे नेक औलाद दे, क्या कहा था? फबशरनाहु बिगुलामिन हलीम, हम तुम्हें फरमा बरदार बच्चे की बशारत देते हैं। फरमा बरदारी का तजुर्बा चाहिए, औलाद की तरबियत ऐसी हो कि औलाद ऐसी फरमा बरदार बने। सबसे अव्वलीन जिम्मेदारी क्या है मां बाप की? औलाद फरमा बरदार बने। क्या मुसलमान ईद कुर्बान में इस जाविये फिक्र, इस नुक्ते नजर से अपनी औलाद की तरफ भी देखते हैं? सबसे अव्वलीन जिम्मेदारी। इसहाक अलैहिस्सलाम से कहा, आप बशरनाहु बिगुलामिन अलीम, इल्म के जानने वाला बच्चा दिया जाएगा, हाथ के तार से बिलगुलामिन हलीम, फरमाबरदार बच्चा दिया जाएगा। फरमाबरदार इल्म जानने वाला, इल्म रखने वाला, फरमाबरदार, दो खसूसियात हों अपनी औलाद में। ईद कुर्बान तरबियत औलाद के लिए एक मिसाली नमूना है। वो भी फरमाबरदारी कैसी? जब ख्वाब में आपने देखा कि मैं कुर्बान करने जा रहा हूं, इन्नी अराफी मनामिका अन्नी अजबहुका फंजुर माजा तरा, जब आपने कहा कि मैं तुझे ख्वाब में देख रहा हूं ऐ बच्चे, ऐ बेटे, कि मैं तुझे कुर्बान कर रहा हूं, फंजुर माजा तरा, अब तू बता तेरा क्या ख्याल है, तू क्या चाहता है? छोटा बच्चा समझ नहीं, बालिग नहीं है। आला सतजिदनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन, ऐ अब्बा जान, मुझे आप सबर करने वालों में से पाएंगे। कर गुजरी है जो कुछ करना, या अबातिफ अलमा तो अमर, ऐ अबला कर गुजरो जो तुम्हें हुक्म दिया जा रहा है। सतजिदनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन, इंशाअल्लाह जो है मुझे सबर करने वालों में से पाएंगे आप। ये वो पैगाम है। क्या हमने औलाद की तरबियत की है? अगर वाकई इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पर चलकर रमजान के ईमान के बाद कुर्बानी के इस्लाम को हम समझें तो आपके सारे मसाइल दुनिया में हल हो जाएंगे। क्योंकि इब्राहिम का खुदा कौन है उसका सही मतलब समझ में आ जाए। क्या रिश्वत हो जाए, एक रस्म अदा हो जाए कुर्बानी की, उसी तरह रोजों की रस्म अदा हो जाए, ये सालों चलते रहेंगे जब तक हकीकत को नहीं पहुंचेगा, उस वक्त कोई तब्दीली आ नहीं सकती, कोई तब्दीली नहीं आ सकती। कहने को तो हम कहते हैं कि हमारा खुदा खुदा अल्लाह है,
मगर खुदा ने क्या अहकामात दिए जब तक हमें मालूम ना हो उस वक्त तक बात में तब्दीली नहीं आ सकती, उस वक्त तक हमारी जिंदगी नहीं बदल सकती। और कुर्बानी में अल्लाह ताला का लाख लाख फजल है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बच्चे को कुर्बान होते हुए देखा, कुर्बानी के इख्तिताम को नहीं देखा कि चला दिया गला कट गया, ऐसा नहीं देखा, छुरी चलाते हुए देखा, गला के कटने का कोई कहीं जिक्र नहीं है। उस वक्त तक जब छुरी चल रही उस वक्त तक ख्वाब पूरा हो गया, उसकी जगह जो है दुम्बे से बदल दी गई। अगर चलता हुआ देखा, हर मुसलमान पे फर्ज हो जाता है कि अपने पहले बेटे को कत्ल कर दे, जुबा कर दे। ये कुर्बानी इस्लाम में नहीं है, यहूदियों नसरानी के बाद भी कुर्बानी है। हमारी कुर्बानी उनके कुर्बानी में फर्क है। उनके पास भी कुर्बानी थी, ईद फसा जिसे कहा जाता है, यहूदियों के पास नसरानी अभी भी कुर्बानी मनाई। उनकी कुर्बानी उस वक्त थी जब मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने भेजा था बनी इसराइल के पास, बनी इसराइल को छुड़वा ले फिरौन के पास। फिरौन के पास आपने बनी इसराइल को छुड़ाने के लिए बार बार पहुंचे, बनी फिरौन छोड़ने को तैयार नहीं। उसके बाद अजाब इलाही आया। पहला अजाब इलाही ये आया कि बारिश हुई जिसमें कि ओले भी बरसे, पूरी फसल तबाह हो गई। फिरौन ने कहा कि तुम अपने खुदा से दुआ मांगो ये बारिश कम कर दे। आपने कहा मुझे जाने की इजाजत दे दे। उन्हें कहा ठीक है तुम चले जाओ, मगर तुम जो है पूरों को लेना ले जा नहीं सकते। दुआ किया, पहला मरहला ये हुआ। दूसरे मरहले में जब जाने की तैयारी करे तो वादे से जब मुकर गया वो जाने के लिए भी, पूरों को ले जाने के लिए दिन नहीं छोड़ा। उसके बाद बोला कि फिर क्या होना, तो अल्लाह ताला ने कहा कि ठीक है, टिड्डी दल लश्कर भेजा, पूरी फसलें तबाह, हर फसल तबाह हो। फिर बुलाया गया मूसा अलैहिस्सलाम को, आए मूसा तुम्हारे खुदा से तुम दुआ करोगे टिड्डी दल लश्कर के हमको सुबह। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा तुम मुझे जाने दे, वाह मैं तुम्हें और तुम्हारी कौम को तो जाने दूंगा मगर तुम जानवर नहीं ले जा सकते। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा जानवर नहीं ले जा सके तो हम क्या करेंगे, उसको अल्लाह की कुर्बानी कैसे देंगे, हमारा गुजर बसर क्या। उस वक्त की मईशत तो जानवरिश थी और क्या थी, जानवर ना हो तो क्या काश्त होगी, जानवर तो क्या जिंदगी गुजारेंगे। उन्हें कहा तू तो हमें जाने को दे रहा है और हमारी जिंदगी की राह काट रहा, हम इसके लिए तैयार नहीं। फिर मुकर गया। तीसरी मरतबा अल्लाह ताला ने कहा अब जो अजाब आएगा मूसा, अब फिरौन खुद कहेगा तुमसे जाने के लिए, अब तुमको उसके पास जाने की जरूरत नहीं, वो खुद आएगा तुमसे कहेगा जाने के लिए। जब वो आके कहेगा तो बनी इसराइल को चाहिए कि उससे जो कुछ सोना होना भी मांग सकते मांग लो, उनको सजा भी तो मिले आखिर। उस वक्त ये हुआ कि अल्लाह ने कहा मैं अब जो अजाब भेजने वाला हूं, और फिरौन को ये बता दे उसकी वो और उसकी कौम के पहला बेटा जो है सारे के सारे एक ही रात में हलाक कर दिए जाएंगे। और बनी इसराइल से कहा गया कि तुम्हारी अपनी औलाद को बचाने के लिए तुम कुर्बानी दो, और कुर्बानी देने के बाद कुर्बानी का खून जो है ना दरवाजे की चौखट पर और दाएं बाजे दोनों तरफ लगवा दो, और कुर्बानी रात तमाम इबादत करो, कुर्बानी का गोश्त रात में खा लेना, खत्म कर देना, अगर खत्म ना हो तो सुबह के वक्त उसको आग में डाल देना, बचाना ही नहीं सुबह के वक्त। और रात में अजाब आया, कोहराम मच गया जब बच्चे मरने लगे। मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया गया, बुला रही ये क्या है, बनी इसराइल में कौम में खौफ पैदा हुआ मूसा अलैहिस्सलाम, अब तो पहला बच्चा मरा है उसके बाद हम भी मरेंगे, हर आदमी जान बचाने की फिक्र में रहा, मौत तो सबकी आ रही सामने, देख रहे हैं मौत को। उन्होंने कहा इससे अच्छा है कि छोड़ दो मूसा को बनी इसराइल को, बनी इसराइल ने अल्लाह का कहा मान के बाद तुम हमको सोना चांदी भी दो, हमको हम क्यों जाए अकेले, जानवर तो ले जा रहे हैं। उन्होंने पैसा भी जमा किया, पैसा जमा करके निकल गए। उस याद में बनी इसराइल के उस पहले बच्चे को बचाने की जो अल्लाह ने हुक्म दिया था, उसकी याद में ईद फसा आज भी मनाई जाती है यहूदियों के पास, ईसाइयों के पास।
یعنی پہلا بچے کی قربانی سے اللہ نے بچا لیا تو اس کے بدلے میں اس مہینے کی 14 تاریخ سے 21 تاریخ تک ان کے پاس عید ہوتی ہے، جیسے ہمارے پاس حج ہوتا ہے ان کے پاس عید ہوتی قربانی کے لیے دی جاتی ہے۔ اور وہ قربانی کس کی یاد دلاتی ہے؟ وہ قربانی یاد دلاتی اس بات کی کہ بنی اسرائیل ہمیشہ ظلم کرتے رہے، انہوں نے انبیاء کو قتل کیا، جہاں راج کرتے تھے وہاں محکوم بنا دیے گئے، مصر میں حکومت کرتے تھے محکوم بنا دیے گئے ان کی غلطیوں نافرمانی کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ مسلسل نافرمانی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کو عذاب میں مبتلا کر دیا تھا۔ وہ یاد دلاتا ہے کہ اللہ کی وہ رحمت کو یاد کرو جس نے تم کو عذاب سے بچایا تھا، اس لیے وہ ہمیشہ نافرمانوں سے بچنے کے لیے قربانی دیتے رہو، اس نافرمانوں سے بچنے کی کوشش کرتے رہو۔ یہ عید قربان ان کے لیے، یہ مقصد ہے اس عید قربان کا۔ اور مسلمانوں کے لیے عید قربان بالکل الگ مقصد، اللہ سے محبت، اللہ کے لیے جان و مال سب کچھ قربان کر دینا، اپنی اولاد کو بھی قربان کر دینا، اپنی ذات کو بھی قربان کرنا، حب الہی کا ثبوت دینا، وہاں عذاب سے بچنے کے لیے عید قربان ہے یا حب الہی کے لیے عید قربان ہے، یہ فرق ہے دونوں میں۔ تو یہ ابراہیم علیہ السلام کے خدا کو اگر سمجھنا ہے تو اس بارے میں ہم کو غور و فکر کرنا پڑے گا۔ اور ایک چیز یہ بات تو ہے کہ ابراہیم علیہ السلام جد امجد ہے، اس کے بعد آپ ہی کی نسل سے سارے انبیاء آئے، اسحاق علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام تک انبیاء بنی اسرائیل میں، اسحاق علیہ بنی اسرائیل میں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنو اسماعیل میں آخری نبی، اس کے بعد کوئی نرینہ اولاد نہیں، وراثت ختم، خاتم النبیین آخری کتاب، اس کے بعد کوئی نبی آنے والے نہیں، کوئی ذریعہ نہیں ہے علم کا، چاہے دنیا کتنی ہی باتیں کرے ہمارے پاس یہ ہمارے پاس وہ ہے، کوئی علم کا ذریعہ موجود نہیں ہے، اللہ کو سمجھنے کے لیے کوئی علم کا ذریعہ نہیں ہے۔ آج بھی دنیا بھٹک رہی ہے کہ انسان کی پیدائش کیا ہے، کوئی ڈاروین کی تھیوری بولتا ہے، کوئی یہ تھیوری بولتا ہے، اس کو ڈسکس کرنے میں قرآن سب سے کہا ہے کہ بھائی آدم کو ہم نے پہلے پیدا کیا، اور باضابطہ شعور کے ساتھ، علم کے ساتھ، سارا علم دے کر، جب بندر سے نہیں بنایا آدم کو، یہ غلط فہمی ہے لوگوں کی، اور وہ قرآن آج تک موجود ہے اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں، انا لہ الحافظون۔ اور جب جد امجد ابراہیم علیہ السلام ہیں، اسی میں بعد میں یہودی آئے، بعد میں نصرانی بنے، نہ تو ابراہیم علیہ السلام یہودی تھے نہ تو نصرانی تھے، ابراہیم علیہ السلام کی اولاد اسحاق علیہ السلام، اس کے بعد اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام کے فرزند مبارک یعقوب علیہ السلام جنہیں لقب بنی اسرائیل، عبداللہ، اسرائیل کا مطلب عبداللہ، ایل کا مطلب اللہ، اس کا مطلب عبداللہ، اسماعیل کا مطلب اللہ نے جس کی سن لی، جس کی دعا سن لی، اسماعیل، اللہ نے جس کی بات سن لی۔ اب یہ جو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کے خدا کو ہی سب خدا سمجھتے، مگر ہوا ایسا نہیں۔ بنی اسرائیل میں جب عیسیٰ علیہ السلام کی معجزاتی پیدائش ہوئی تو انہوں نے اپنے نبی کو نبی سمجھنے کے بجائے خدا کا بیٹا خدا سمجھا، یہودیوں نے نبی کے مرتبے کو نہیں سمجھا، نبی کو یہ سمجھا کہ وہی آئے تک نبی، اس کے بعد عام آدمی، عام بشر، ان سے ہر چیز ہو سکتی، گناہ بھی ہو سکتے، ساری چیزیں ہو سکتی، نعوذ باللہ، اگر وہ چپٹر پڑھیں آپ تو چپٹر پڑھ نہیں سکتے، انبیاء کا وہ مقام بنی اسرائیل نے بنا دیا، ہر قسم کی لعنت نبیوں کے ساتھ لگا دی، نعوذ باللہ من ذلک، اس کا ذکر بھی نہیں کر سکتے، بشر میں بھی نچلا درجہ کر دیا انبیاء کا مرتبہ بنی اسرائیل نے ایسا کر دیا۔ اور جہاں تک نصارہ کا سوال ہے، عیسائیوں کا سوال ہے، عیسائیوں نے نبی کا مرتبہ اتنا بلند کر دیا کہ خدا کا بیٹا بنا دیا، حالانکہ معتدل ہونا چاہیے، قرآن نے اس کو معتدل کیا۔ وہاں جا کر ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں عیسیٰ علیہ السلام ہے، مگر آج کی عیسائیت میں ابراہیم علیہ السلام کے خدا بھی عیسیٰ علیہ السلام کو کہا جاتا ہے،
एक हवाला है यूहन्ना 8:58, जिसको वजह बनाकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के खुदा ईसा अलैहिस्सलाम है ईसाई कहते हैं। यसू ने उससे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं, बेशतर इसके कि इब्राहिम पैदा हुआ, मैं हूं। यानी मैं इब्राहिम से पहले हूं। ईसाई ये कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम के इस जुमले से मालूम होता है कि ये खुदा के बेटे उस वक्त भी थी। और एक हवाला हमें मिलता है, वो हवाले में ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम ने यह कहा है कि जब अल्लाह ने सबसे पहले मुझे पैदा किया, उसके बाद मुझसे सारी दुनिया को पैदा किया। हम ये बहस में जाना नहीं चाहते कि भी पैदा कौन, यानी किससे पहले किसको पैदा किया। हमारा पूछना यह है कि वहां भी पैदा किया, यहां भी पैदा किया, या मैं हूं बोले वहां पैदा किया बोले। जब पैदा किए बोले मतलब ये हुआ कि अल्लाह पैदा करने वाला, ये पैदा होने वाले। अब अल्लाह के कब से पहले आए उस बहस में नहीं। पैदा होने वाला खुदा तो नहीं होता, मखलूक खालिक तो नहीं होती। अगर उसकी उस चीज को भी मान लें कि पैदा हुए तो मखलूक हुए, मखलूक खुदा नहीं हो सकते। जब ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं पैदा हुआ हूं तो खत्म हो गई बात। ईसा अलैहिस्सलाम ने यह भी कहा, मैं मुझे भेजा गया है, भेजने वाला भेजे जाने वाले से बड़ा है। अल्लाह के बड़ा होने की आपने कही। और इसी हवाले के ऊपर चले जाएं आप तो मालूम होगा ये हवाला एक ही देते हैं लोग। ऊपर के हवाले में क्या कहना चाह रहे हैं ईसा अलैहिस्सलाम, अगर इनके हवाले, अगर ये है ईसा अलैहिस्सलाम की किताब तो मुझे नहीं मालूम ये ईसा अलैहिस्सलाम की किताब है या नहीं, मैं सर्टिफाई नहीं कर सकता। मगर उन्हीं के किताबों की बात से, अगर तुम इसको अंजील समझते हो, तुम इसको किताब समझते हो, तुम्हारी किताब में ये कंट्रडिक्शन क्यों है? कि अगर आप जाएं यूहन्ना 8:56 में जाएं तो क्या कहते हैं ईसा अलैहिस्सलाम उनके एतबार से, तुम्हारा बाप इब्राहिम मेरे दिन देखने की उम्मीद पर बहुत खुश था, चुनाचे उसने देखा और खुश हुआ। यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने में ये थे तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इनको देखा और खुश हुए, बात यही हुई ना, और क्या बात हुई? जब ये कह रहे हैं मैं उनसे पहले था तो इन्होंने देख के खुश हुए। और दूसरी बात ये, यहूदियों ने उससे कहा कि देख के खुश हुए, तो खुश होने का मतलब क्या निकालेंगे कि कैसी हैसियत में थे, क्या थे? और उसके बाद यहूदियों ने सवाल किया उनसे, ये तुम कैसी बात कर रहे हो? यहूदियों ने उनसे कहा कि तेरी उम्र तो अभी 50 बरस की भी नहीं है, फिर क्या तूने इब्राहिम को देखा है? कैसे तूने इब्राहिम को देखा, सवाल किया गया। तो जब उन्होंने जवाब दिया, यीशु ने उससे कहा कि मैं तुमसे सच कहता हूं कि पेशतर इससे कि इब्राहिम पैदा हुए मैं हूं, इससे क्या मतलब निकाला जा सकता है? इससे एक ही मतलब निकाला जा सकता है इल्मी एतबार से, हर नबी का एक ही पैगाम था, उससे हटके कोई पैगाम नहीं था। हर नबी आदम अलैहिस्सलाम से एक ही पैगाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, अल्लाह की इबादत करो, किसी दूसरे की नहीं। ईसा अलैहिस्सलाम ये कह रहे हैं कि मैं हूं उस वक्त, मतलब ये कि वही पैगाम इब्राहिम का था, वही पैगाम इब्राहिम से पहले का था, उसके अलावा नहीं। अब इसकी ऐसा बोलने में और क्या हमारे पास दलील है? और एक दलील है हमारे पास, वो एक दलील है, अरे मता ये 1:1 में चले जाए। मैथ्यू इनकी जो किताब है, पहली किताब में इब्तदा कैसी हो रही है? इब्तदा ये हो रही यसु मसीह इब्ने दाऊद इब्ने इब्राहिम। हमारी तरफ से कोई बात नहीं है, मुसलमानों की तरफ से हम कोई कॉन्ट्राडिक्ट नहीं, तुम्हारी किताब में ये बात है। जब वो इब्राहिम से पहले थे तो इब्राहिम के बेटे कैसे बने? या तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नऊज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक कुछ और होते। अब यहां खुद कबूल रहे हैं कि यसु मसीह इब्ने दाऊद इब्ने इब्राहिम का नसबनामा मतावन में आप चले जाएं, पहले चैप्टर में पूरा नसबनामा इसमें मौजूद है, इसमें भी कहा गया। और पाल इनका जो सेंट पाल है, जिनके पीछे आज ईसाइयत भागती है,
उसने खुद इसका इतराफ किया कि इब्राहिम की नस्ल से मसीह है। कई हवाले मैं आपको दे सकता हूं, दो तीन हवाले मैं दे दूंगा ताकि आप समझ आएंगे आप इन नसलों में क्या गड़बड़ है। ऐसे गिलोतियों के नाम एक खत है गिलोटिस के बांध पर खतूत में, उसका हवाला 3:16 में पाल ने कहा गिलोतियों के नाम में, बस इब्राहिम और उसकी नस्ल से वादे किए गए, वही बात जो कुरान ने कही, बस इब्राहिम और उसकी नस्ल से वादे किए गए। वो ये नहीं कहता कि नस्लों से, जैसा कि बहुतों के वास्ते कहा जाता है, खुदा ये नहीं कहता कि सारे नस्लों में जो पैगंबर भेजेगा, ऐसा नहीं कहा खुदा ने। खुदा ने कहा कि उसकी नस्ल में से पैगंबर है जैसे कहा जाता है, जैसा कि एक के वास्ते, जैसे इसहाक के जरिए तेरी नस्ल को एक पैगंबर दिया गया और वो है मसीह है, और वो मसीह है, और वो मसीह है, यानी इब्राहिम की नस्ल से है। तो इब्राहिम के बाप कैसे हुए? इब्राहिम के बाप कैसे हुए? इब्राहिम को खुदा कैसे हुए? इब्राहिम को खुदा हो ही नहीं सकता। तो खुद अपनी किताब में कॉन्ट्रडिक्शन रखकर आज ईसाई इब्राहिम अलैहिस्सलाम के खुदा, जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम खुदा नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, ईसा अलैहिस्सलाम को बताने की कोशिश करते हैं। और इसी को कुरान ने भी कहा है, वही इब्तला इब्राहिम रब्बुहू बिकलिमात इन फतम्महुन्ना, जब इब्राहिम, जब खुदा खुदा उसके खुदा इब्राहिम के खुदा ने खुदा को आजमाया चंद मामलों में, फतम होना, जब उसने उस मामले की तकमील कर दी, पूरा कर दिया, खाला इन्नी जायलु का फिन नासी लिल नासी मामा, अल्लाह ने कहा कि सारे इंसानों का तुझे इमाम बनाने वाला हूं, इंसानियत का इमाम, यानी अब यहां से तेरी नस्ल चलेगी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूछा खाला वो मिन ज़ुर्रियती, मेरे नस्ल के बारे में आपका क्या इरादा है अल्लाह ताला, मुझे तो आपने इमाम बना दिया, पर मेरी नस्ल के ताल्लुक से आप क्या कहते हैं? अल्लाह ने फरमाया काल ला यनारु अहदिज़ ज़ालिमीन, अल्लाह ने कहा कि तेरी नस्ल में से जो जुल्म करेंगे, तेरी अहकाम की परवाह नहीं करेंगे, तेरी तालीमात को नहीं मानेंगे, अल्लाह को अल्लाह नहीं समझेंगे, अल्लाह की वहदानियत पे यकीन नहीं करेंगे, नबियों को झुठलाएंगे, नबियों को कत्ल करेंगे, उनके ताल्लुक से मेरा वादा नहीं है, हाँ उन लोगों के ताल्लुक से तेरी नस्ल में नेक होंगे, उनमें से मैं जरूर पैगंबर भेजूंगा। और यही बात हमको उसमें भी मिलती है, बाइबल में भी मिलती है। तो इस तरह अगर आप देखें तो हमें मालूम क्या होता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम का खुदा तो एक ही है, वही सारे लोगों का खुदा है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का खुदा भी वही, आदम अलैहिस्सलाम का खुदा भी, सारे अंबिया का खुदा वो एक ही, सारे इंसानों का खुदा एक ही, सारे इंसान माने या ना माने उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अल्लाह को, अल्लाह को खुदा बोल के आप उसकी इज्जत नहीं बढ़ा रही, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप बच रहे हैं इसमें। अल्लाह के इनकार से कुछ नहीं कर सकते आप, इस दुनिया को छोड़ के कहीं नहीं जा सकते, उसका बाल भीगा नहीं कर सकते, अगर उसकी दुनिया को बमदार के तबाह भी कर दे तो दुनिया दुनिया भी बाकी रहेगी, कुछ नहीं कर सकते आप, कुछ नहीं कर सकते, अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करके भी कुछ नहीं कर सकते आप, सारे इख्तियारात को भी इस्तेमाल करो, नतीजा उसके हाथ में, मुकम्मल तौर पर जब तक के इख्तियारात को हवाले नहीं करेंगे उस वक्त तक अल्लाह की पैरवी करने वाले नहीं होंगे, खुदा को मानने वाले नहीं होंगे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने सारे लोगों का इमाम चुना है, तो उस इमाम की पैरवी करने के लिए भी नसूर करम शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी इमाम की पैरवी में आए, उन्हीं की दुआ की कबूलियत में आए, क्योंकि आपने कहा था कि इन्हीं लोगों में से एक रसूल भेज उस मक्के में जो तेरी आयात पढ़ता हो, तेरी किताब पढ़ता हो, तालीम देता हो, इल्म सिखाता हो, हिकमत सिखाता हो, और तुम उनकी जिंदगियों को शिर्क से पाक करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही बात की, इत्तबिउ मिल्लत इब्राहिम हनीफा वमा काना मिनल मुश्रिकीन, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तरीके की एक सुई से पैरवी कर लो, वमा काना मिनल मुश्रिकीन, वो मुश्रिकों में से। सबसे अहम चीज जो शिर्क से बचना है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये बताया है कि शिर्क एक ऐसी बला है जाने अनजाने में भी वाकई हो जाती है, शिर्क से बचना बहुत मुश्किल चीज है।
जाने अनजाने में। और शिर्क एक ऐसा गुनाह अजीम है जो अल्लाह ताला माफ नहीं करेगा। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि हमेशा दुआ करते करो कि वो शिर्क जो नादानस्ता तौर पे भी मुझसे हो जाए अल्लाह ताला, तो मैं नहीं जानता तो अल्लाह ताला मुझे माफ करवा। तो इस एतबार से इब्राहिम अलैहिस्सलाम के खुदा कौन है, इसकी बाबत मैंने बात की। और एक लेक्चर मरकज तीन को है, उसमें हयात सानिया का तस्करा होगा अल्लाह ने चाहा तो। हयात सानिया अकीदे हयात सानिया से मिल रहा है। तो इस्लाम और इस्लाम में हयात सानिया क्या है, बाइबल का अकीदा हयात सानिया क्या है, दोनों का फर्क इंशाल्लाह हम देखेंगे। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम हजरात, मुख्तसर से वक्त में बहुत सा पुरमख्स किताब हमें सुनने को मिला। इब्तदाई कलमात में आपने फरमाया कि कुर्बानी तो दी जाती है लेकिन फिक्र क्या है की होती है, तो बकरों के काटने की, बकरों के कीमत की और किस तरीके से खुशियां मनाई जाएं ये सब, लेकिन जो असल स्पिरिट है कुर्बानी के पीछे उसकी तरफ हमारा ध्यान कम जाता है। तो अल्लामा इकबाल ने एक शेर में कहा है जिससे आप भी शायद वाकिफ हैं, तू जो सर ब सजदा हुआ कभी तो जमीन से आने लगी सदा। आप सर सजदे में रखे हुए हैं और जमीन बोल रही है, तू जो सर ब सजदा हुआ कभी तो जमीन से आने लगी सदा, तेरा दिल तो है सनम आशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में। वही हल कुर्बानी पे भी अप्लाई होता है, क्योंकि कुर्बानी की स्पिरिट को जाने बगैर उसकी अहमियत, उसकी तारीख, उसके फवायद, कोई चीज़ के जाने बगैर बस ईद की खुशियां मनाई जा रही हैं। और जो कुछ आपने कहा दोहराने की ज़रूरत नहीं। हजरात, इब्तदा में मैंने ईद की मुबारकबाद पेश नहीं की, उसकी वजह यह थी कि मैंने ये ख्याल किया कि जब सब आ चुके होंगे और जिस वक्त में महफिल बर्खास्त होगी उस वक्त मुबारकबाद दूँ तो सब तक पहुँचेगी मुबारकबाद। आप सबको ईद की मुबारकबाद पेश है। कल रोज़नामा हिंदू ने हमारी महाफिल का जिक्र किया है और बड़े ही अच्छे अंदाज में सराहा है। अब उसमें वो जो तारीफ़ें हैं उनको छोड़ दीजिए, तारीफ़ों के लिए आपको पढ़ना नहीं है, बल्कि महाफिल के बारे में उन्होंने जो लिखा है तीनों महाफिल के बारे में उसकी बड़ी अहमियत है। मुझसे बाद हजरात ख्वाहिशमंद थे कि वो अखबार, कल उर्दू अखबार तो बंद थे और इंग्लिश अखबार बास को मिले बास को नहीं मिले, तो बेन के ख्वाहिश पर जो है मैं ये समझते हुए ज़ेरॉक्स लाया हूँ और ज़ेरॉक्स जो है तकसीम भी हुए हैं, जिनको नहीं मिले हैं वो ज़ेरॉक्स जो है हासिल कर सकते हैं। शब्बीर अहमद साहब ले लो जी, शब्बीर अहमद साहब आपको ज़ेरॉक्स दे देंगे। तो अगला चार यानी कल ही परसों